Assalamu alaikum. Welcome back to my YouTube channel Organic Beauty. So today my review is Love Nature Avocado Shampoo and Conditioner 2-in-1 and Chamomile Creamy Shampoo. ये all hair type है. Avocado is the best conditioner. ये हमारे बालों की जिल्द को मॉइस्चराइज करता है. रूखे खुश्क बालों बेजान बालों के लिए बहुत ही शाइन देता है, खूबसूरत बनाता है. ये शैम्पू सिलिकॉन फ्री है, बायोडिग्रेडेबल शैम्पू है. अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा. साथ ही दिएगा बेल आइकॉन को लाजमी प्रेस कीजिएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक की पर क्लिक करके इसको परचेज़ कर सकते हैं. कॉन्टैक्ट पर रब्ता करके भी आप इसको बाय कर सकते हैं. और फिर कंसल्टेंट से डिस्काउंट प्राइस में इस शैम्पू की बॉटल प्लास्टिक की स्टडी बॉटल है. 250 ml इसकी क्वांटिटी है. ये लव नेचर शैम्पू 2-in-1, इसमें शैम्पू भी है और कंडीशनर भी. बहुत ही ज़बरदस्त प्रोडक्ट है ओरिफ्लेम की. और ये बॉटल मैंने अपने लिए परचेज़ की है और 6 मंथ इसको मैंने यूज़ किया है अपने हेयर में. बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट मिले हैं. इसके बाद मैं आपके साथ इसका रिव्यू शेयर कर रही हूँ. 250 ml इसकी क्वांटिटी बहुत ही ह्यूज क्वांटिटी है. इसको आप 6 मंथ तक यूज़ कर सकते हैं. 900 इसकी MRP है, मेड इन पोलैंड और ओरिफ्लेम ब्रांड है. इसमें शैम्पू और कंडीशनर दोनों शामिल हैं. एवोकाडो की खसूसियत का पता ग़िज़ाइयत से भरपूर होता है. हमारे रूखे बेजान बालों के लिए बहुत ही बेहतरीन चीज़ है. नेचर एंड यू, ये ओरिफ्लेम कहता है वी आर डीपली अबाउट नेचर, विच इज़ वाई great silicone free proven beauty product will carefully chosen natural ingredients that are safe for you and respect environment. Did you know the Oriflame is simply love with nature? That's why this product is simple and delightful nature ingredients that are reflect our volume, which is the making you look and feel amazing. This product is very amazing. Light conditioner, beautiful shine, avocado shampoo, लव नेचर 2-in-1. इसमें शैम्पू और कंडीशनर दोनों शामिल किए गए हैं. आप इसको परचेज़ करें. बालों के हेयर फॉल हो, शाइनी करने के लिए, रूखे और बेजान बालों के लिए. इसमें बीटा कैरोटीन होता है. ये एक मल्टी मिनरल ऑयल होता है. इसमें बहुत सी कंडीशनिंग मिलती है. हेयर सॉफ्ट और मॉइस्चराइज हो जाते हैं. कैमोमाइल भी, इससे हेयर को शाइन मिलती है, सूट करता है, सॉफ्ट और जो है बहुत ही स्ट्रॉन्ग हेयर होते हैं, मॉइस्चराइज होते हैं. इसका येलो क्रीमी शैम्पू है और मीडियम थिक इसकी कंसिस्टेंसी है. इसकी फ्रेगरेंस जो है वो माइल्ड है, बहुत लॉन्ग लास्टिक नहीं है, कम क्वांटिटी इसकी यूज़ होती है. इससे अहम बात, आप इसको शैम्पू के साथ ही कंडीशनर यूज़ कर लेते हैं. अलहदा से आपको कंडीशनिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ती. ये बहुत ही ज़बरदस्त शैम्पू है और ये फ्रीजी हेयर को कंट्रोल करता है और हेयर शाइनी करता है. इसकी बॉटल ट्रैवल फ्रेंडली है. इसको आप आसानी से कैरी कर सकते हैं अपने बैग में और आसानी से इसकी नोजल से आप अपनी ज़रूरत के मुताबिक अमाउंट निकाल सकते हैं.